अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मुनीब हसन। आप देख रहे हैं लाइव विद ट्रुथ। मेरे नए आने वाले दोस्त मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी तमाम नई आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंच सके। आप ये देख सकते हैं कैसे सैलाब ने इधर तबाही मचाई हुई है। हर तरफ पानी में पानी है। ये बच्चे नहा रहे हैं पानी में। हाँ, अब देख सकते हैं कैसे हर तरफ पानी ही पानी है। ये 2 दिन मज़ीद बहुत शदीद बारिश हुई है, इससे ये सैलाब आया है। मैं अभी मोटरसाइकिल पे वीडियो बना रहा हूँ। बहुत नुकसान हो रहा है फसलों का सैलाब की वजह से। हमारे गांव में तो पानी नहीं आया अभी, हमारा गांव बहुत ऊपर है, उसमें पानी नहीं चढ़ा अभी। बाकी और जो उतनी फसलें, ये देखो, ये ज़मीन सड़क से तकरीबन 3 फुट नीचे है, तो ये भी सारा सड़क के बराबर पानी और पानी है। ये दूसरी तरफ लड़के जाल लगा के मछलियाँ पकड़ रहे हैं। आप ये देख सकते हैं जैसे सड़क भी टूट गई है। पानी ने, ये पिछले साल सर्दियों में बनी थी। हर तरफ पानी में पानी है। देखें कैसे पानी ने तबाही मचाई हुई है। हमारे सियालकोट में तो पानी ने बहुत ज़्यादा नुकसान किया। हमारे इधर एक बढ़ती पुल भी है, वो भी टूट गया है आपकी वजह से। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह हमें अपने हिफ्ज़ मान में रखे और अल्लाह हमारी इस मुश्किल को आसान बनाए। और मेरे जो नए आने वाले दोस्त हैं, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी तमाम नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। शुक्रिया।